भाई जी थोड़ा सा बेड सीट छोड़ दो ना। अभी देखो क्या फर्क है भैया के पैर में, बताओ इधर आके देखो। यहाँ पे है दर्द इस साइड है सर। इस साइड हाँ इस साइड है। किस साइड है आपको? आप बताओ। मुझे पता नहीं चलता, इसमें दोनों में हो जाता है। इस कभी साइड इधर ज़्यादा है। इस साइड जाता है। हाँ अपोजिट होगा दर्द जब भी होगा। चलो अभी ठीक करते हैं। भाई क्या होता है अभी? अब वो गैस का है, मैं बता देता हूँ आपको। अच्छा यहाँ से मैं पॉइंट लेता हूँ, गैस वहाँ से हट जाएगी। अब देखो, हिलो इधर उधर, नहीं कंधा हिलाओ। अच्छा कितना हो रहा है? हाँ ये तो नहीं है, ए तुझं पण सांग. लेकिन ये जैसे ये दबाते हैं ना, ये यहाँ पे दवाई देते. तो दर्द देता है। वो एडजस्टमेंट हो जाएगी ना। तुझं आहे. हुआ आराम? अब मैं बताता हूँ, आप कह रहे हैं मुझे गैस नहीं बनती। ये पेन किस चीज़ का हो रहा है? ये इसमें इतना नहीं है, है ना? इसमें इतना नहीं, वो ज़्यादा है। बिल्कुल नहीं होना चाहिए, अभी बिल्कुल नहीं होगा सर। ऐसे रखो, पिंडी का कड़ापन खत्म हो गया। हुआ आराम? अब दबाने का भी नहीं। पैर ऐसे करो फोल्ड। ये जो गार्ड बनी है ना, ये पेन है। अच्छा ये देखो, अच्छा नहीं वो आपके पास है दर्द, मेरे पास नहीं है। बताओ। हाँ ये फिर राइट राइट बोलो ना, तब तो मज़ा भी आएगा ना। किस चीज़ का है? ये गैस का है। गैस? हाँ, पेट में गैस बनेगी तो ये सारी नसें जो हमारी पिंडली में है ना, ये पेट से अटैच है। गैस कैसे कनेक्शन इसका पेट से ही है। गैस ना बने ऐसा अब इस टाइम इस उम्र में क्या पूछ रहे हैं? शुरू से पकड़ के रखना चाहिए था, योगा पकड़ के रखनी चाहिए थी। बताऊँगा जरूर। होगा जी, ये देखो दर्द नहीं होना चाहिए। हाँ जी सर। हां तुम्ही नंतर आम्ही करणार. ना हमको तुम्ही नंतर आ. में है आप. अब देखो कंधों में जो आप दर्द बता रहे थे वो है नहीं। बुजुर्ग आदमी को हां आम्ही भी बुजुर्ग आहे. आपसे बैठ बुजुर्ग के है, देखोगे तो भी हाँ? 65 साल हो गए। कुणाला? तुम्हाला? मेरा सासू. एक ज्यादा है. गिला करो। हमको तो आर्मी ने नौकरी करता है, कंडमध्ये होय? फौज में। आर्मी तो अच्छी खुराक देते हैं, मग असं काय? देते खुराक, वहाँ फिर कूदना खेलना दौड़ना भागना, गड्ढे के ये गिरा गया। और सांस बाहर गई। ये ट्रीटमेंट लिया था? हैं? ये लिया ये था? हो गया अभी क्या नहीं पास वो क्या कर देते हैं, पॉइंट दवा अब सारे दर्द ठीक हो गए। जब तक ठीक था उन्होंने रखा, जब गड़बड़ होने लगा मैंने कहा थोड़ा सा पीछे हो जाओ सर। अच्छा यहाँ काट आया था, आप लोगों को ना चुभ जाए। ठीक है, एक जगह चुप हो गया। ये सब कराया था आपने? फिर इससे तो तुरंत आराम आता है, तुरंत ब्लड सर्कुलेशन चल जाता है। यूट्यूब देखा था मैंने, भाई डॉक्टर दिल्ली हम कर राहुल के नाम से, महाराष्ट्र का. अब देखो कहाँ पेन रह गई है। थोड़ा जोर से बोलो। थोड़ा सा थोड़े से हंसी 1-2% हाथ पीछे ऐसे। अब बताओ, अब एक बार फिर चटक गई कमर। थैंक यू, बहुत अच्छा ठीक है, लगा. सुबह आराम है. आराम है। ठीक, कहाँ से आए हो?
मैं बिजनौर यूपी से हूँ और ब्रह्मा कुमारी सेंटर पे रहता हूँ पिछले 5 सालों से। और इधर कितने टाइम से था? ये 2017 से करता हूँ मेले में। अब एक्सरसाइज पता है कौन सी करनी है बता। कैट पोज करना है। चाइना से। ठीक है, ये दो एक्सरसाइज करते रहना। जैसे नौक आसन, ये हलासन सब करता हूँ। कर सकते हो।